और इनका मोच बहुत शानदार है, देखने में मजेदार है। देखिए देखिए, आपका लिए तो ओके है गुरुजी, आप तो पूरा देश के दिखा दे रहे हैं एकदम। क्या उस्ताद, आइए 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 आइए, आप इधर आइए, आप इधर आइए। अब ये उस्ताद खाली बोलते हैं कि अपना वीडियो बनाता है, तो इधर आइए इधर आइए। हेलो भाई, इनका आवाज बहुत मस्त है। और ये गाड़ी आपका इनका है, मैडम बैठी हुई है। हेलो गाइस, जय हिंद। हम रहे उस्ताद आपका कार्यालय आ चुके थे अभी, और कुछ लोग ब्लड दिए थे जो उनको विश्वास अपने ऊपर नहीं हो रहा है कि मेरा ब्लड नहीं है। मशीन जब जांच कर रहा है, हाँ, मशीन जो जांच कर रहा है, ये हमारा ब्लड नहीं है। आजकल तो ब्लड प्रेशर जब आपको लगाता है इसमें, तो आजकल तो मशीन वाला हो गया, वो टिपता है। तो एक्चुअली जो ब्लड प्रेशर वाला जो मशीन होता है ना, वो ऐसे पंपिंग जो करता है, जो घड़ी काटा नहीं चलता है ना। आइए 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 आइए, आप इधर आइए, आप इधर आइए। अब ये उस्ताद खाली बोलते हैं कि अपना वीडियो बनाता है, तो इधर आइए इधर आइए। हेलो भाई, इनका आवाज बहुत मस्त है और सुंदर, मजा आएगा आपको सुनने में, देख लीजिएगा। और इनका मोच बहुत शानदार है, देखने में मजेदार है। देखिए देखिए, आपका लिए तो ओके है गुरुजी, आप तो पूरा देश के दिखा दे रहे हैं एकदम। क्या उस्ताद, पूरा लोग सब्सक्राइबर लोग कर रहा है। और अभय उस्ताद अभी आ रहे हैं, और हम लोग का मैडम अभी चल रहा है आगे, जो आपका यहाँ पर डिपुट किया गया ब्लड लेने के लिए। तो कुछ लोगों का थोड़ा शक हो गया था कि हमारा है कि नहीं, तो उनको ले जाकर शक हम लोग अभी दूर करवाते हैं, है ना। अभी अब आपका हम क्लास में आ चुके हैं। वो मैडम यहाँ आपका डॉक्टर साहब बैठी हुई हैं, ले लेते हैं। उधर आपका हमारे पूरा क्लास चल रहा है, डीएसपी साहब भी आ गए हैं, उनका बॉडीगार्ड लोग भी आ गया है। और आपका अभी देखते हैं क्या कार्यक्रम है। आपको ये अधिकार है कि आप पुलिस पदाधिकारी की उपस्थिति में आप तलाशी अपना दे सकते हैं। क्या उन्हीं का समझ लीजिएगा, तो उसी समय समझ में देना नहीं आता। यदि कहेगा ना, इसका उल्लेख उसी नोटिस पर कर देने का होता है, समझिए। तब आप भी जो है ले सकते हैं, लेकिन कल के दिन में क्वेश्चन उठता है, वो सब क्वेश्चन नहीं उठते। पूरे आपके मेरे डीएसपी साहब के साथ में फोर्स आ चुके हैं, और ये गाड़ी आपका इनका है। मैडम बैठी। हेलो गाइस, जय हिंद। आप क्लास में पहुंच चुके हैं, आगे का कार्यक्रम आपको दिखाएंगे। चलिए, जय हिंद।